गाइस हम लोग अपना न्यू ब्लॉग लेकर आ चुके हैं, जिसमें आप लोग देखेंगे बारिश के खूबसूरत नज़ारे। देख सकते हैं बारिश इतना तेज़ हुई है कि यहाँ पे बाइक चलने की जगह नहीं है और कार भी बंदे लेके आ रहे हैं। कारों में भी पानी घुस जा रहा है, यहाँ तक कि बाइक की तो बहुत दूर की बात है। इसमें सबसे ज़्यादा नुकसान हम ही लोगों का होता है, जैसे डिलीवरी वाले बंदे हो गए, जो बंदे डिलीवरी करते हैं। जैसे देख ही सकते हैं अभी पीला पीला कपड़ा आपको दिख रहा होगा, ब्लिंकिट के बंदे हैंगे, देख ही रहे होंगे। उनका सबसे ज़्यादा इसमें नुकसान हो जाता है, बाइक का बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है उसी में। देख ही सकते हैं काफ़ी ज़्यादा पानी